अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सज्जाद अली जाफरी और आप मेरा यूट्यूब चैनल असगर पीटर इंजीनियरिंग। दोस्तों आज एक आपके लिए नई वीडियो लेकर आए हैं, तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो ये है जी 18 HP डीजल इंजन। कल इसमें चलते चलते जो है ना, इसके अंदर ऑयल जो है वो ख़त्म हुआ था और इसने जो है ना काम तमाम कर दिया था इंजन का। तो आज इसके इंजन को रिपेयर करने वाले हैं मिस्टर असगर, और इसका अभी आपको स्पेयर पार्ट जो नया लेकर अभी आए हैं वो आपको दिखाते हैं। क्रैंक से शुरू करते हैं। तो हाँ जी दोस्तों, क्रैंक और कनेक्टर रॉड बाहर निकाल लिए हैं और ये आप देख सकते हैं पॉलिश हुई है, क्रैंक पॉलिश कराई है। और ये 75 नंबर पर मेन है और 225 नंबर पर बिगन। तो ये आपने देख लिया। और ये है जी कनेक्टर रॉड, जिसके अंदर पेन बुश नया जो है ना लगा कर ले आए हैं। तो फोल्डर से ही लगाया और अभी पुराने वाला मेन निकाल लिया। तो अभी अब केस का स्लीप पिस्टन वो भी दिखाते हैं। ये रिंग क्लिप है ये टस है जी, जिसको नीचे फेंकते ही इंजन स्टार्ट हो जाता है। ये है जी ABCD की कंपनी की है। और ये है जी गैसकेट 18 HP का। और आगे आ जाता है पिस्टन है जी 18 HP, 4 रिंगों वाला। पहले 3 रिंगों वाला डाला हुआ था, तो 4 रिंगों से इसकी थोड़ी सी पावर जो है ना वो बढ़ जाएगी, तो इसलिए 4 रिंगों वाला डाला है LED वाला। तो ये कल हमने यार डंडा लिया है नया। तो ये है जी पिस्टन, इसको साइड पर कर देते हैं। ये है जी डबल G का। और आगे है जी स्लीप के अंदर क्या क्या है वो आपको भी दिखाते हैं। तो अनबॉक्स कर लिया है बॉक्स। और अंदर है जी एक स्मार्ट ट्यूब, एक कुपे वाला छल्ला रिंग और दूसरे 2 रबड़ रिंग। और ये है जी बिगन पीस जो है जी 225 नंबर पर। और आगे है जी हमारा मेन, ये है जी मेन जो है 75 नंबर पर। तो अभी लगा देते हैं मिस्टर असगर। तो मेरी टॉर्च बड़ी हुई थी इसलिए ज़्यादा इफेक्ट दे रहा था। तो ये 2 रिंग डाले हैं, शायद ये ख़राब हो जाए तो फिर मसला ना। वो ये तो अपना ही सामान है यार। और जी दोस्तों एक और रिंग और ये 2 पिस्टन वाले लॉक हैं। हाँ जी दोस्तों, तो स्लीप पैकिंग से बाहर निकाल लिया है। और ये है जी सन ब्रांड कंपनी की स्लीप, ऊपर देख सकते हैं सूरज बना हुआ है। और ये भी बहुत अच्छी क्वालिटी का जो स्पेयर पार्ट बनाते हैं सन ब्रांड वाले भी। और इसको भी साइड कर देते हैं। और आगे है जी रिंग है जी जवेद के। तो आप देख सकते हैं न्यू पैकिंग में आए हैं तकरीबन। तो हाँ जी दोस्तों, ये है जी रिंग, जिसमें एक इजाफी है। चार और रेडी हैं, एक कट वाला होगा और 5वां जो है ना इजाफी है कि काश क्या भाई कुछ भी हो सकता है। इसमें कट वाला होगा। तो दोस्तों जी ये हैं जी रिंग। 5वां मैंने साइड पर कर दिया है, वो टॉप रिंग है तकरीबन, तो इसलिए। तो ये हैं जी रिंग इसके। तो पिस्टन को भी है ना फिट करते हैं, कनेक्ट रॉड के अंदर लगाते हैं अभी इसको।
तो हाँ जी दोस्तों, पिस्टन कनेक्टर रॉड के अंदर लगा लिया है। तो अभी इसके जो है लॉक दोनों साइड पर लगाते हैं। तो हाँ जी दोस्तों, देख सकते हैं आप, मैंने लॉक लगा दिया अभी। और मिस्टर अस्कर ने देख सकते हैं क्रिंक जो है ना फिट कर दिया, वेट वूट लगा कर। अभी व्हील प्लेट जो है ना वो अभी लगा कर टाइट करेंगे इसको। तो हम अभी स्लीप इसका जो है ना रिंग लगा कर स्लीप इसके अंदर डाल देते हैं। तो ये है जी रबर रिंग इसकी। तो हाँ जी दोस्तों, स्लीप अभी लग चुका है, लगा दिया है अभी। और इसके पिस्टन के ऊपर रिंग लगाते हैं। तो हाँ जी दोस्तों, रिंग अभी लगा दिए हैं पिस्टन के ऊपर। तो इसको अभी व्हील लगता है तो इसको अंदर डालते हैं। वो अंदर डलेगा। तो विश्वास से कह रहे हैं तुम अंदर डले, इसमें अंदर इसको डालता हूँ, व्हील बाद में लगा लेंगे इसको। तो हाँ जी दोस्तों, ये है इसकी पीस, गन पीस। तो ये इसके नंबर ऊपर जो है ना वो कम ही दिखाई देते हैं। तो ये वाला जो है इसका ये सुराख वाला, ये इसके अंदर डालते हैं कनेक्टर रॉड के अंदर। तो अभी दोस्तों पिस्टन लग चुका है। तो अभी टॉप इसका चेक कराते हैं। तो पिस्टन टॉप पे खड़ा हुआ है। तो टॉप क्लियरली जो है बहुत कंप्लीट है इसका। तभी गैस्केट लगाया है। तभी इसका हेड लगाते हैं। अभी हेड इसका पुराने वाला वो भी रिपेयर हुआ है जो पहले इन्होंने कराया था, उसको अभी लगाते हैं, फिट करते हैं। तो हाँ जी दोस्तों, हेड लग चुका है, टाइट हो चुका है इसके नट। और इसका टैपट जो है ना वो करते हैं, लगाते हैं टैपट घोड़ी टैपट राड। तो हाँ जी दोस्तों, इंजन माशाल्लाह हो चुका है कंप्लीट। तो अभी स्टार्ट करने वाला है, इंजन को चेक करेंगे अब इसको अभी। बड़ा तक चला।